शनिवार को नगर के सांसदीय कार्यालय पर प्रेस वार्ता करते हुए सांसद अजय मिश्र टैनी ने कहा है कि शीघ्र ही मैलानी से नानपारा रूट पर ट्रेनें चलाई जाएंगी। इसको लेकर उन्होंने लोकसभा में भी यह मुद्दा उठाया है। पत्रकारों के सवालों का उन्होंने जवाब दिया और अपनी ओर से कराए जा रहे कार्यों के बारे में भी अवगत कराया। आपको बता दें कि गदनिया में केंद्रीय स्कूल की शुरुआत भी अप्रैल माह से होने की बात सांसद ने कही है। बलिया सांसद कार्यालय पर आयोजित प्रेस वार्ता में सांसद अजय मिश्र टैनी ने कहा है कि सरकार की कोई ऐसी मंशा नहीं है कि मैलानी से नानपारा तक रेल लाइन बंद की जाए, लेकिन कोर्ट का हवाला देते हुए जिस दिन लखीमपुर से मैलानी तक ट्रेनों का संचालन शुरू हुआ, उसके बाद 16 फरवरी से मैलानी से नानपारा रूट तक की रेल लाइन बंद कर दी गई। सेवा बंद की जाए, लेकिन कुछ ऐसी परिस्थितियां आई जिसमें न्यायालय द्वारा की गई टिप्पणियों को लेकर के अधिकारियों में भ्रम था और अधिकारियों ने इस मानसिकता के कारण जैसे ही मैलानी से रेलवे लाइन 14 तारीख को शुरू हुई, 16 तारीख को उन्होंने उसको वैकल्पिक मार्ग मान करके रेल सेवा को बंद कर दिया, जबकि वैकल्पिक मार्ग के रूप में स्पष्ट किया था सरकार ने या तो नैरो गेज की लाइन बन जाए या नई रेलवे लाइन बने या फिर इसी जो लाइन है इसको ब्रॉड गेज किया जाए, तब तक ये रेल सेवा चलनी चाहिए। और उसको लेकर के हमारे बहुत सारे साथियों ने भी, व्यापार मंडल ने भी और हमारे व्यक्तिगत रूप से रामलीला कमेटी है और ऐसे कई लोगों ने जहां हाईकोर्ट में माननीय उच्च न्यायालय में इसके लिए प्रयास किया, वहीं मैंने अपने स्तर से रेल मंत्री के द्वारा हमारे जो पर्यावरण मंत्री हैं जिससे मेरी बात हुई है, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जिससे बात हुई और उसके साथ साथ मैंने लोकसभा में नियम 377 के अधीन ये मसला भी उठाया और हमारी जो अनुदान मांगे थी रेलवे मंत्रालय की, उसमें भी मैंने इस बात को कहा है कि ये सारे कामों को पूरा किया जाए और उसके साथ साथ जब तक कोई वैकल्पिक व्यवस्था इस रेल मार्ग पर ना हो, इस रेल सेवा को बंद न किया जाए। मैं आपके माध्यम से लोगों को यही कहना चाहता हूँ कि रेल सेवा प्रारंभ करने का हमारी सरकार की पूरी मंशा है, बहुत जल्दी ये रेल सेवा प्रारंभ करेंगे। सरकार ने कहा है कि जब तक कोई वैकल्पिक मार्ग नहीं बनता है तब तक ट्रेनों का संचालन नहीं बंद होगा। इस रूट पर शीघ्र ही ट्रेनों का संचालन शुरू करवाया जाएगा। इसको लेकर वह लोकसभा में भी मुद्दा उठा चुके हैं। रेल मंत्री व पर्यावरण मंत्री से भी वार्ता करके उन तक इस मुद्दे को रखा गया है। केंद्रीय विद्यालय की स्थापना कराई गई है जिसका संचालन अप्रैल माह में शुरू हो जाएगा। मैं हो ही गई होगी। हमारे प्रभारी मंत्री जी 2 बजे ही इसी मसले को लेकर के एक बड़ी बैठक लखीमपुर कलेक्ट्रेट में करने जा रहे हैं और उसमें सारे जो किसान हैं जिनका नुकसान हुआ है उनको नुकसान देना है, उनको मुआवजा देने की हमारी प्रतिबद्धता है। पत्रकारों ने प्रधानमंत्री सम्मान निधि से तहसील क्षेत्र की 2 ग्राम सभाओं त्रिकोलिया व पडुआ के सैकड़ों किसानों को गलत मैपिंग होने के कारण लाभ न मिल पाने व ओलावृष्टि व बारिश से किसानों की फसलों को हुए नुकसान पर किसानों को मुआवजा दिलाने व सम्मान निधि का पैसा जल्द से जल्द किसानों तक पहुंचाने की बात कही गई। लखीमपुर खीरी से टाइम्स 18 न्यूज के लिए विवेक अर्कवंशी की रिपोर्ट।